दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बेनाड्रिल ड्राई कफ सिरप के बारे में। बेनाड्रिल ड्राई कफ सिरप जो कि सूखी खांसी जो रात को ज़्यादा बढ़ जाती है या फिर थ्रॉट इरिटेशन और एलर्जी से होने वाली खांसी के लिए दिया जाता है। इसमें होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन जो खांसी को कंट्रोल करता है। अगर हम इसकी डोज की बात करें, 6 से 12 साल के बच्चों को 5 ml दिन में 2 से 3 बार और बड़ों में 10 ml दिन में 2 से 3 बार दिया जाता है।